Hello friends. So today we are going to discuss about a topic which is very much pertinent in the field of human resource management. One of the prime functions of human resource management as a student of human resource management or those who are studying human resource management or personal management as a subject in their curriculum, this particular topic of job analysis is very much pertinent for them. This is, as I already said, one of the prime most function of HR or HR department. ये हम हमेशा सुनते रहते हैं और जितना भी HR functions है उसमें से सबसे महत्वपूर्ण ये चीज़ है job analysis. तो भाई job analysis है क्या? What's the meaning? What is its definition? And what is the nature of job analysis? We will discuss in today's video. Now let us see what is the meaning of job analysis. Job analysis is basically, it is the detailed and the systematic study of jobs to know the nature and characteristics of the people to be employed for each job. Yahan pe kya likha? It is the detailed and the systematic study of each of the jobs to know the nature and the characteristics of the people. Suppose you are talking about that you want to appoint a person in your company as a secretary, right? Now the what is that particular secretary who is the whom you are appointing as a secretary is supposed to do? तो उनका वो job क्या होगा? What is his nature of the job? और वो secretary position के लिए आप जिनको select करोगे उनका characteristics क्या? What is the characteristics of the people to be employed for the job? Those who are coming and joining in your company as a company secretary, they will be having a definite, you know, they have to undergo or they have to take or they have to qualify for a definite course, and then only they can apply for the position of company secretary, of course. और या फिर आप मान लो, जैसे मैं बात करता हूँ कि एक हॉस्पिटल में एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में जो काम करेंगे, ठीक है, तो वो हॉस्पिटल एडमिन में जो बंदा काम करेंगे उनका वो जो जॉब प्रोफाइल होगा उनको क्या का एग्जैक्टली करना है. जो हम बात करते हैं कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में जो जिनको हम रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया है तो वो क्या बंदा क्या काम करेगा, ठीक है, उनका जॉब नेचर ऑफ जॉब क्या होगा, उनका रिस्पॉन्सिबिलिटीज ड्यूटीज़ क्या होगे, और मतलब कौन उस पोजीशन के लिए, जो हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन उस पोजीशन के लिए कौन अप्लाई कर सकता है. तो ऑफकोर्स दोज पीपल, दोज हु आर स्टडिंग हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट और दोज हु हैव ऑलरेडी वर्कड और हैव यू नो एक्सपीरियंस इन दैट पर्टिकुलर फील्ड कैन ओनली अप्लाई फॉर द जॉब, राइट. सो ऑफकोर्स अ बी ए आर्ट्स हिस्ट्री ऑनर स्टूडेंट्स और मे बी इफ यू आर टॉकिंग अबाउट अ पर्सन हु इज स्टडिंग अ लॉ कोर्स LLB मे नॉट बी फिट फॉर दैट पर्टिकुलर जॉब पोजिशन. सो इसलिए मैंने यहाँ पे क्लियरली कहा है कि वॉट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पीपल टू बी एम्प्लॉयड फॉर द जॉब. ना यहाँ पे मैं सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक्स बोलने से एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में ही मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इसके साथ बहुत कुछ चीज़ आ जाता है. जैसे सपोज इफ आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्सन हु इज टू बी यू नो अपॉइंटेड over here as a security guard, okay, in an apartment. So that particular security guard he need to have some physical characteristics. He should be strong, he should be young, energetic, right? So that's what I'm talking about. Ek security guard ek apartment pe unka kaam kya hoga bhai, unka job profile kya hoga ki wo jo security guard rahenge unko har banda jo apartment pe aa raha hai ya ja raha hai unka ek log maintain karna hai, check karna hai, jitna bhi sales representative aur jitna bhi courier service aur khan aur bhi jitna bhi you know parcel jo dene aate hai, jaise ki आपका ये हो गया कि फूड डिलीवरी बॉयज़, पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉयज़, उनको वो क्या करेंगे, उनके साथ बात करेंगे कहाँ पे जाना है, और ही शुड सी दैट द आउटसाइडर्स आर यूजिंग द एप्रोप्रिएटली द लिफ्ट एंड ऑल द अदर फैसिलिटीज ओवर देयर. ही शुड सी दैट द अपार्टमेंट स्टेयर्स एंड अदर कॉमन स्पेसेस शुड बी केप्ट क्लीन बाय द आउटसाइडर्स एज वेल एज द इनसाइडर्स. ही शुड सी दैट व्हेनेवर अ पर्सन इज गोइंग आउट एंड इनसाइड ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रमाइसिस और द अपार्टमेंट, तो जो मेन गेट है उसको खोल देना उनका काम है, और रात में जो रहेंगे सिक्योरिटी गार्ड उनको रात 11 बजे के बाद अपार्टमेंट का जो कॉमन स्पेस में जितना भी आपका क्या कहते हैं वो ट्यूब लाइट्स है वो सब बंद करना है. तो दीज आर द नेचर एंड द प्रोफाइल ऑफ द पर्टिकुलर जॉब. जो सिक्योरिटी गार्ड का काम करेंगे उनका नेचर, इनका जॉब अगर हम बात करेंगे तो ये सब उनका ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है. और जब हम बात करते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स, ऑफ कोर्स मैंने जैसे कहा
ये सब काम करने के लिए, तो दे शुड बी वेरी यंग पर्सन, ओके, नॉट वेरी मच ओल्ड, मे बी मोर इन बिटवीन द ब्रैकेट ऑफ 20 to 40 ईयर्स. दे शुड बी एनर्जेटिक एंड ऑफकोर्स स्ट्रांग, राइट, नॉट अ फीबल पर्सन विल बी अपॉइंटेड फॉर दिस पर्टिकुलर जॉब. तो दिस इज वॉट आई एम टॉकिंग अबाउट जॉब एनालिसिस. आई होप द मीनिंग इज क्लियर टू यू. ठीक है, तो लेट्स गो बाय द डेफिनेशंस. नाउ देयर आर अ लॉट ऑफ डेफिनेशंस विच आर अवेलेबल फॉर जॉब एनालिसिस. जॉब एनालिसिस का मैंने यहाँ पे एक डेफिनेशन लिया, बट देन आई एम टेलिंग यू दैट देयर आर अदर डेफिनेशंस विच आर अवेलेबल ओवर देयर इन अदर सोर्सेज लाइक इंटरनेट, विकी, एज वेल एज डिफरेंट बुक्स. सो यू कैन ऑलवेज यू नो कोट दोज डेफिनेशंस. I have taken this definition as job analysis as a systematic exploration. So you understand now why I have said it's a systematic exploration of the activities within a job. It is the basic technical procedure, one that is used to define the duties, responsibilities and accountabilities of each job. तो भाई ये जो डेफिनेशन है जो मैंने अभी अभी बताया, उस मीनिंग को इस डेफिनेशन में यू कैन सी इट इज़ वेल encompassed ओवर हियर. सो दैट इज़ द डेफिनेशन ऑफ जॉब एनालिसिस. Now let's see what are the nature of job analysis. The process of job analysis is related to data analysis. हाँ भाई, तो आप जब कोई जॉब को एनालाइज करते हो तो यू नीड टू कलेक्ट अ लॉट ऑफ डेटा, राइट, लॉट ऑफ डेटा. इसलिए जॉब एनालिसिस के साथ डेटा एनालिसिस भी जुड़ा हुआ है. जैसे मान लो कि आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर पर्सन हु विल बी अपॉइंटेड एज अ टीचर और अ प्रोफेसर इन अ पर्टिकुलर कॉलेज, राइट. सो नाउ you need to collect the various datas that what over there in that particular position of associate professor or assistant professor of that particular department, what are the duties associated with that particular job. Apparently you feel that teaching is a job of a teacher, right, but when you're talking about a course like, you know, a management course where you are appointed over there as a teacher or a faculty member, then it's your duty is not limited to only teaching. So there are other responsible duties and responsibilities too. So when you're talking about duties associated with a particular job, you need to identify that what are the duties. For example, suppose I'm talking about a particular person who is appointed as a teacher or a faculty member in a management course. Apart from teaching, he should always see that the students are groomed properly in all the sense, like for example to make them, you know, ready to sit for the interview. And the student should be groomed holistically, not only just by, you know, imparting knowledge on that particular subject, but to open up an idea, open up a whole new world in front of them where they can be inquisitive, where he can promote the alternative thinking amongst the students. The students become a strategic thinkers. The students can think creative out of the box. The student can have develop certain soft skills like, you know, interpersonal skills, communication skills, like all these are the duties of that particular, you know, teacher. If I'm talking about a teacher who is appointed at the management course, what are the responsibilities? My duties is, you know, what I said just now, but responsibilities or duties, ye dono hum ek, matlab, we interchangeably use it, but they're not the same actually. Responsibilities matlab, wo teacher ka responsibility, the person will be appointed as a teacher, bhai unka responsibility kya hai? Unka responsibility hai class lena, unka responsibility hai students ko groom karna, unka responsibility hai theek time pe exam ko conduct karna internal, unka responsibilities hai, he has to conduct different quizzes or the case studies to build that particular skill, to make the students prepare for the outside world when they compete with the other students of other colleges. So he had to take up that responsibility. He has to take care that the attendance is properly maintained. He has to take care the students are well groomed in terms of the various co-curricular as well as extracurricular activities too. He has to take care that the responsibilities we've been talking about, he has to take care the marks which he is compiling has to be, you know, compiled and sent to the particular apex body, whether it's an autonomous college or an university, in proper time. His responsibility includes that he has to make the question papers and he has to evaluate the answer scripts. His responsibility includes that he has to promote the students to take up various research activities and internships, right? So duties and responsibilities mein thoda antar hai.
बट दिस व्हेन यू आर अपॉइंटिंग अ पर्सन एज अ टीचर ओवर देयर इट शुड बी मेड वेरी क्लियर दैट व्हाट आर हिज ड्यूटीज एंड व्हाट आर हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज राइट तो दिस बोथ ऑफ द थिंग्स आर इंक्लूडेड इन द नेचर ऑफ जॉब एनालिसिस भाई मैं मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में जो टीचर को मैं एम्प्लॉय करने वाला हूँ उनका ये ड्यूटी है उनका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑफकोर्स देयर विल बी लिटिल डिफरेंट बिटवीन द जॉब प्रोफाइल ऑफ अ टीचर हु इज अपॉइंटेड इन द मैनेजमेंट डिपार्टमेंट एंड हु इज अपॉइंटेड इन सम अदर डिपार्टमेंट राइट सो दैट हैज टू बी वेरी क्लियरली मैंशनड इन द जॉब एनालिसिस नाउ द ऑपरेशंस ऑफ द जॉब वॉट आर द नेचर ऑफ द जॉब ऑपरेशंस वॉट ऑपरेशंस ही हैज टू डू इन दैट पर्टिकुलर जॉब For example, suppose if you are talking about a person who is appointed in a hotel, in a, you know, you are talking about he is taking care of the, you know, in-house activities, or you talk about he is taking care of the customer satisfaction department when you're talking about. So, in that case, when you are talking about the operations of the job, the person who is now when you talk about customer satisfaction maybe there are a lot of people those are working you know pragmatically if you are talking about there are so many people those are employed for that front office when you talk about customer satisfaction isme front office ka behavior kaisa hai check in check out ka you know how much it was efficient or how much it was fast hassle free that also includes if you are talking about the room service okay that also includes over there right when you talking about customer satisfaction लेकिन ये जो हम जिनको हम फ्रंट डेस्क के लिए अपॉइंट करेंगे उनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज होंगे और जिनको हम रूम सर्विस के लिए अपॉइंट करेंगे या फिर यू नो टॉकिंग अबाउट टू टेक केयर ऑफ द इन हाउस फंक्शंस तो उनका जो ऑपरेशन ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगे तो वो तो अलग है ना ऑफकोर्स तो इनका ऑपरेशन और द नेचर ऑफ द जॉब भी अलग होता है For example, suppose you are talking about the person who will be appointed at the front office. He has to basically do a lot of things required like, you know, as I said, hassle-free check-in, check-out. So he has to operate with a system where he has to operate with a printer. He has to operate with various responsibilities like a magnetic, you know, key where jo hota hai hotels mein. कि आप जो कीज़ होते हैं उनको आप मैग्नेटाइज्ड करते हो ताकि वो आप जब पर्टिकुलर रूम पे लगाओ तभी वो रूम खोलता है तो ये काम उनको संभालना होता है देन यू आर टॉकिंग अबाउट इफ इट्स एन इंटरनेशनल आई मीन इट्स अ फाइव स्टार और अ फोर स्टार प्रॉपर्टी यू नीड टू हैव द फैसिलिटी ऑफ द फ्रंट ऑफिस ऑफ यू नो करेंसी एक्सचेंज तो उनको वो भी काम करना होता है तो दैट इज़ ऑपरेशंस राइट ऑपरेशंस मतलब वो सब चीज़ों को लेके उनको काम करना होता है लेकिन जो बंदा आपका रूम सर्विस या फिर आपका जो हॉस्पिटैलिटी मतलब इन रूम हॉस्पिटैलिटी को देखते हैं तो उनका ये सब जॉब प्रोफाइल में तो नहीं आता है तो उनका ऑपरेशंस क्या इंक्लूड होता है बेसिकली यू गिव अ कॉल टू देम एंड यू से like for example I need an extra pillow or maybe you are talking about I need something like shoe polish over here in this room I need to iron my clothes or whatever they have to take care about these things right the front office doesn't take care of all these things the person who is sitting in the front office doesn't take care of these things so the person who will be appointed as your room the person who will be taking care of the room service or the head of the room service his operations and the person who will be sitting at the front of his operations will be quite different and the materials and equipments which are related to that particular job will naturally be quite different right so this is just an example which I'm trying to tell you और एक चीज़ मैं जब बताता हूँ जैसे मैंने ये काम मटेरियल्स एंड इक्विपमेंट्स जैसे टीचर का हम बात करते हैं तो जो बंदा आपका जो मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में उस कॉलेज में पढ़ाते हैं तो उनका जो मटेरियल्स एंड इक्विपमेंट्स चाहिए होंगे जिनका उनको जो सॉफ्टवेयर चाहिए होंगे या फिर उनको जो बुक्स चाहिए होंगे उनका जो यू नो वेरियस ऑनलाइन सोर्सेस चाहिए होंगे तो जो टीचर्स इंजीनियरिंग में पढ़ाते हैं उनका जो मटेरियल्स इक्विपमेंट्स और द रिसोर्सेज विच आर रिक्वायर्ड विल बी डिफरेंट ऑफ कोर्स लाइक फॉर एग्जांपल इफ यू आर टॉकिंग अबाउट अ पर्सन हु विल बी टीचिंग इन सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट्स अ फैकल्टी The things which he require to teach his students in the lab will be quite different from the person or a faculty who is teaching in the electrical department, right? So the
व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट द नेचर ऑफ जॉब एनालिसिस, आपको वो भी क्लियर करना है कि ड्यूटीज़ क्या है उस जॉब के साथ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है भाई, ऑपरेशंस ऑफ द जॉब एंड द मटेरियल्स एंड इक्विपमेंट्स विच विल बी रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर जॉब, कि भाई आपको ये सब चीज़ों को लेके काम करना है. सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर पर्सन हु विल बी वर्किंग इन द यू नो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट, सपोज यू आर अपॉइंटिंग अ टेक्निकल पर्सन हु विल बी टेकिंग केयर ऑफ द इलेक्ट्रिकल लैब, बट ही डजेंट नो हाउ टू ऑपरेट द हाई वोल्टेज मशीन्स. कैन यू अपॉइंट हिम ओवर देयर? ऑफकोर्स नॉट, राइट? सो दैट्स वॉट हिज जॉब एनालिसिस शुड इंक्लूड, दैट वॉट आर द मटेरियल्स एंड इक्विपमेंट्स विच आर रिलेटेड टू अ पर्टिकुलर जॉब. भाई अगर आप मान लो कि कोई फैक्ट्री में जो बंदे को आप अपॉइंट करते हो, तो अगर वो कोई हैजर्डस मटेरियल को लेके काम करता है, या फिर उनका जॉब प्रोफाइल में कुछ ऐसा है कि उनका उस प्रोसेस में कुछ हैजर्डस मटेरियल को लेके काम करना है, तो वो भी आपको बता देना है ना, क्योंकि दैट इज़ रिक्वायर्ड, बिकॉज वेदर दे नो हाउ टू हैंडल, हाउ टू वर्क विद सच हैजर्डस और पॉइजनस मटेरियल्स, राइट? सो दैट इज़ वॉट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच यू नीड टू इंक्लूड इन द जॉब एनालिसिस, करेक्ट? नाउ लेट्स गो टू वॉट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ जॉब एनालिसिस. By objectives of job analysis is work simplification, establishment of work standards, improving the safety of the organization and support to the other HR activities. तो मैं एक एक करके बताता हूँ. Work simplification. तो what do you mean by work simplification? Like when you are analyzing a job, you understand that what are the things or what are the tasks. ठीक से सुनिए. What are the tasks which go to make that job comprehensively? मतलब फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर आप गाड़ी बनाते हो, दिस इज़ अ जॉब, बट वो गाड़ी बनाने के लिए क्या क्या है उसमें छोटा छोटा बहुत सारा टास्क जुड़ा हुआ है. कोई कोई टास्क है जो आर इंटरडिपेंडेंट विच ईच अदर, और एक अगर आप नहीं परफॉर्म करते हो तो दूसरा आप काम नहीं कर पाओगे. एंड देर आर सर्टेन अदर जॉब्स विच आर क्वाइट यू नो इंडिपेंडेंट फ्रॉम ईच अदर मे बी, राइट? बट वॉट यू नीड टू डू इज यू नीड टू सिंप्लीफाई द जॉब्स टू सी दैट each of these small tasks can be performed by the people who will be specialized in that particular skill. For example, जो बंदा आपका जो chassis बनाता है, जो बंदा front wheel को fit करता है, तो वो अलग है, right? There are, I'll tell you a very interesting thing after some time when I'll be telling you the story of the company of Henry Ford. Work simplification, I will be, how he has used the process of work simplification, you will understand that how effectively, how nicely this particular person of Henry Ford has used. Agar ye story ke, this is the story if I'm talking about, what is the nature, how he has taken up this particular activity. The story goes something like this. Us time mein na, ki America mein ye jo automobile industry tha, that was not very much flourished. Theek hai? So that time people, there were not, you know, automobile industry was not flourished in US, and there were not very famous automobile manufacturers, and automobiles were not manufactured in as such in, you know, what you say, there were the concept of assembly lines. Okay, but unhone kya kiya, every jo I am talking about Henry Ford, you know, he made that every Ford worker was assigned a specific repetitive task. भाई तुमको सब कुछ जानने का ज़रूरत नहीं है, तुमको ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के बारे में जानने का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन तुमको एक चीज़ सीखना है. फॉर इंस्टेंस वन पर्सन वुड जस्ट पुट एन यू नो राइट फ्रंट व्हील एंड समवन एल्स विल इंस्टॉल द राइट फ्रंट डोर. ओके, सो व्हाट ही डिड वाज द एंटायर जॉब ही जस्ट ब्रोक देम इनटू स्मॉल टास्क. And there were some people who were assigned to do that particular job. भाई हम चार जन हैं इस assembly line में, हमारा काम यही है कि हम front wheel को fit करेंगे, ठीक है? तो मैं जब front wheel को fit करूँगा, वो काम हो जाने के बाद, then the person will fit, the next person in the assembly line will fit the front door. Then the next person will do some other activities, right? So ऐसे क्या, इसमें क्या होता है कि हम जब job को analyze करते हैं कि भाई गाड़ी बनाने के लिए ये स्टेप चाहिए होता है, ये स्टेप चाहिए होता है, दिस इज द नेक्स्ट स्टेप, दिस इज द नेक्स्ट स्टेप, दिस इज द नेक्स्ट स्टेप, लाइक दैट. सो यू आर ब्रेकिंग द जॉब, सिंप्लीफाइंग द जॉब. और ये जो छोटा छोटा जी जो हम व्हेन यू ब्रेक द जॉब, ये जो छोटा छोटा चीज़ हम बताते हैं, ये छोटा छोटा एक्टिविटीज हम बताते हैं, इसको हम कहते हैं टास्क. तो
ईच टास्क इज असाइन टू वन पर्टिकुलर मेंबर. तो इससे क्या होता है कि बंदे का जो काम करने का पेरिफेरी है वो छोटा हो जाता है. एंड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वंस यू स्टार्ट डूइंग द सेम टाइप ऑफ जॉब रेपिटेटिवली तो क्या होता है, बंदा उसमें एक्सपर्ट हो जाता है. तो लाइक मैं पिछले 5 साल से फ्रंट डोर फिट करता हूँ, तो ऑफकोर्स मेरा 6 महीने बाद मेरा एफिशिएंसी बढ़ जाएगा. तो सोचो अगर हम जॉब एनालिसिस करते हैं, एक बड़ा जॉब को हम छोटा छोटा हिस्से में ऐसे बांट देते हैं और हम अगर ऐसे अपना असेंबली लाइन चलाते हैं तो कितना फास्ट यू कैन प्रोड्यूस द कार्स इन दैट असेंबली लाइन. तो दैट इज़ वन ऑफ द यू नो एप्लीकेशन ऑफ जॉब एनालिसिस. मैं आपको और एक एग्जाम्पल देता हूँ, राइट. तो जैसे मान लो सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट यू नो व्हेन यू गो फॉर इलेक्शन, राइट. इलेक्शन में वो देखे हो ना कि जो इलेक्शन में जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले आप किसी के पास अपना वोटर कार्ड दिखाते हो, ठीक है. वो वोटर कार्ड दिखाने के बाद वो बंदा आपका वोटर कार्ड चेक करता है और आपका नाम बताता है, टिक करता है, वहाँ पर आपका जो डिटेल है वो लिख लेता है और आपका नाम बताता है कि मेरा नाम है अद्रिनेल संतरा. तो और एक दूसरा जो बंदा बैठा रहता है तो वो इलेक्ट्रल लिस्ट लेके खोजता है कि हाँ अद्रिनेल संतरा हो गया, टिक, मतलब इसका ये बंदा आया है. थर्ड अब जाते हो किसी के पास वो क्या कहते हैं काली लगाने के लिए, तो वो काली लगा देते हैं, ठीक है. तो और एक ऑफकोर्स आता है प्रिजाइडिंग ऑफिसर. तो ये जो काम है, देखो ये जो वोटिंग का सिस्टम है, 4 बंदा ने क्या किया, वो काम को अपने आप में डिवाइड कर लिया कि वो जॉब को हमने टास्क में डिवाइड कर लिया. तो इससे क्या होता है, जॉब का जो स्मूथ फंक्शनिंग ऑफ द जॉब हो जाता है. और अगर मैं सपोज मेरा काली लगाने का ही काम है, दिन भर में वही काम करता हूँ, तो मतलब मेरा स्पीड थोड़ा देर बाद क्या होगा, बढ़ जाएगा. अगर पहले 1 घंटे में तुम कहते हो कि मुझे वो चेक करना है, उसके बाद 1 घंटे बाद हमको काली लगाना है, तो ऑफकोर्स व्हेन यू आर डूइंग मल्टीपल टाइप ऑफ जॉब्स माई एफिशिएंसी विल डिक्रीज, राइट. लेकिन एक ही टाइप का जॉब अगर हम बार बार करते हैं तो उससे क्या होता है, मेरा एफिशिएंसी बढ़ जाता है, क्योंकि द टाइम विच इज़ रिक्वायर्ड टू डू द यूनिक टाइम विच इज़ रिक्वायर्ड टू डू दैट पर्टिकुलर जॉब विल बी डिक्रीज. जैसे सपोज मान लो कि इन द नेचर ऑफ एनी सब्जेक्ट फॉर दैट मैटर, राइट. सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट अ सब्जेक्ट, से फॉर एग्जाम्पल क्वान्टिटेटिव मैथड्स. तो क्वान्टिटेटिव मैथड्स में आपका सपोज 3 हिस्सा है, मेनली मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड ऑपरेशन रिसर्च, ठीक है. तो आप क्या करते हो कि 3 एक्चुअली मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड ऑपरेशन रिसर्च आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर, बट द कॉन्सेप्ट यू नो इज लिटल डिफरेंट, राइट. तो मैं क्या करता हूँ कि ये सब्जेक्ट को मैं 3 टीचर में बांट देता हूँ कि वन टीचर विल टीच मैथमेटिक्स, 1 टीचर विल टीच स्टैटिस्टिक्स, द पर्सन हु इज एक्सपर्ट इन स्टैटिस्टिक्स विल टीच स्टैटिस्टिक्स पार्ट, एंड द टीचर हु इज एक्सपर्ट इन टीचिंग यू नो ऑपरेशंस रिसर्च विल टीच द ऑपरेशंस रिसर्च पार्ट. मे बी अ मैथ्स you know a professor who is MSc mathematics will teach a mathematics, a person who is in BSc MSc statistics will teach statistics, and a operations manager who has completed his MBA in operations will teach operation research, right. तो इससे अगर हम ऐसा divide कर देते हैं subject को, तो क्या होता है, जो teacher वहाँ पर class लेंगे आपका, ठीक है, तो they will be taking it, they will be using their expertise, they will be teaching you in a much more effective way. अगर हम सिलेबस को ऐसा डिवाइड नहीं करते हैं तो एक ही टीचर अगर मैथ्स पढ़ाता है, स्टैटिस्टिक्स पढ़ाता है और ऑपरेशंस रिसर्च पढ़ाता है, तो ऑफ कोर्स ये मतलब इट्स अ नॉर्मल ह्यूमन नेचर कि बंदा अगर मैथमेटिक्स आपको जितना लगन दे के पढ़ाएंगे शायद उनका स्टैटिस्टिक्स में उतना एक्सपर्टाइज ना रहे, राइट. तो जॉब एनालिसिस में हम एक काम करते हैं कि वर्क सिंप्लीफिकेशन. तो वर्क अगर हम सिंप्लीफाई कर देंगे तो हमको पता चल जाता है कि उस वर्क में, जो जॉब में छोटा छोटा टास्क क्या है और उस टास्क को हम किसको अपॉइंट कर सकते हैं, उस टास्क में ड्यूटीज और क्या है, उस टास्क का रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, उस टास्क में किस टाइप का मटेरियल लेके काम करना है और कौन सा बंदा वो काम कर सकता है, उस काम को करने के लिए कौन सा स्पेशलाइजेशन या कौन सा एकेडमिक क्वालिफिकेशन या कौन सा फिजिकल क्वालिटीज, कितना एक्सपीरियंस ज़रूरी है. तो दैट इज टेकन केयर वंस वी आर गोइंग फॉर वर्क सिंप्लीफिकेशन, राइट. नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ वर्क स्टैंडर्ड्स. भाई अगर आप जॉब एनालिसिस करोगे तभी आपको पता चलेगा कि एक पर्टिकुलर वर्क करने में कितना एग्जैक्टली टाइम लगता है. क्योंकि सपोज आई एम टॉकिंग अबाउट वॉट इज द टाइम, एग्जैक्ट टाइम विच इज रिक्वायर्ड फॉर अ फ्लाइट टू टेक ऑफ, okay, from the when they are
इन द रनवे, तो वॉट इज द एग्जैक्ट टाइम वंस इट इज गिवन अ सिग्नल, तो वॉट इज द टाइम विच इज टेकन एग्जैक्टली फॉर अ फ्लाइट फॉर अ टेक ऑफ। तो ये अगर हम काम करते हैं, अगर हम जो टेक ऑफ के टाइम पे जो जो आपका जॉब चाहिए होता है उसको हम टास्क में डिवाइड करते हैं, राइट। तो इसमें हम देखते हैं क्या कि यहाँ पे देर आर मेनी थिंग्स विच गोज ओवर देयर। नंबर वन इज द एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, उनको सिग्नल देना है, उनको वो कहते हैं दे हैव टू गिव द सिग्नल एंड ऑल टू द पायलट। Then the pilot's work is to work on the panel, and the, of course, the cabin crew and the air hostess, they should simultaneously, before just the takeoff, they have to give all the safety instructions to the passengers. So before the takeoff, there are a lot of activities which goes on taking place. When the plane leaves the causeway and goes to the runway, and before its takeoff, there are a lot of functions which goes on over there, right? तो अगर हम ये जॉब को सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता है ना कि पायलट आके खुद आपको इंस्ट्रक्शंस देते हैं, ऐसा तो नहीं होता, कैबिन क्रूज देते हैं, राइट। तो दैट इज़ व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। सो बिफोर द टेक ऑफ, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ टेक ऑफ, सॉरी ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ टेक ऑफ, दीज आर द जॉब्स विच गोज ओवर देयर, दीज आर द टास्क विच गोज ओवर देयर, एंड यू गिव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीच टास्क टू डिफरेंट पीपल। दिस जॉब विल बी टेकन केयर बाय द, दिस टास्क विल बी टेकन केयर बाय द एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, दिस टास्क will be taken care by the pilot, this task will be taken care by the cabin crew, right? और ये करने के लिए कितना आपको exactly time चाहिए होता है। So ये अगर आप तब कर सकते हो जब आप ये छोटा छोटा काम, अच्छा भाई एयर ट्रैफिक कंट्रोल में मैक्सिमम हमको लग सकता है 5 मिनट, अच्छा वो कॉजवे में जब तक ये लेके जाएंगे तब तक साइमल्टेनियसली, मतलब पायलट लेके जाएंगे साइमल्टेनियसली, तब हमारा जो ये है कैबिन क्यू है और एयर होस्टेस, दे कैन गिव द सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस। ये प्रोसेस चलेगा लगभग 10 से 12 मिनट, अच्छा 10 मिनट तो दा हो गया 10, 5, 15, और फिर टेक ऑफ करने में, मतलब प्रॉपर टेक ऑफ, रियल टेक ऑफ करने में हमको टाइम लग सकता है 5 मिनट। तो कॉजवे से टेक ऑफ में 20 मिनट आइडियली हमको चाहिए होता है। तो ये जो हम कैलकुलेशन करते हैं तो इससे क्या होता है, वर्क स्टैंडर्ड पता चल जाता है। तो इससे हम जब किसी को नया पायलट, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट अ पायलट हु विल बी अपॉइंटेड ओवर देयर इन दिस एयरलाइन, ही हैज़ टू बी वेरी क्लियरली सेड दैट द स्टैंडर्ड टाइम फॉर द टेक ऑफ फ्रॉम द रनवे is 20 minute, so the pilot has to prepare for them. So this is possible when you are breaking the job into task, finding out what is the time required to perform each of the task. उससे क्या होता है, जो बंदा जो काम करता है उनको पता चलता है कि what is the standard time which is required to finish off. जब हम लोग को copy check करने के लिए दिया जाता है as a teacher, so we are said that you have to give or you have to submit the copy, you have to compile and return to the the compiled marks to the exam department within 7 days. तो ये जो कॉन्सेप्ट है 7 days क्यों है, बिकॉज दिस अ स्टैंडर्ड टाइम, राइट। सो ये स्टैंडर्ड 7 दिन के अगर मैं ज़्यादा ले लेता हूँ तो हमको वहाँ से क्या कहता है कि दे गिव मी अ नोटिस दैट यू हैव एक्सीडेड द टाइम, प्लीज़ कंप्लीट इट फास्ट, राइट। बिकॉज माई जॉब एनालिसिस है कि आइडियली 60 copy थ्योरी पेपर चेक करने में 5 working day यानी कि 7 दिन इज काफ़ी है। तो इससे ज़्यादा हम ले लेते हैं, सो आई एम नॉट यू नो फॉलोइंग द स्टैंडर्ड्स। या फिर अगर हम 2 दिन में अगर सब कॉपी सबमिट कर देता है तो इसका मतलब है कि मैंने ठीक से कॉपी कलेक्ट नहीं किया ना, बिकॉज दिस अ थ्योरी पेपर एंड इट्स नॉट अ MCQ एंड आई एम चेकिंग 60 copies विद इन जस्ट 2 days एंड कंपाइलिंग द मार्क्स एंड रिटर्निंग, मीन्स आई हैव नॉट गिवन द इनफ एफर्ट टू चेक द कॉपीज। तो इसीलिए जॉब एनालिसिस में ये स्टैंडर्ड सेट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। उस स्टैंडर्ड के अगेंस्ट में अब बंदे का परफॉर्मेंस नापते हो कि वो बंदा कैसा काम कर रहा है, अब बंदा के स्टैंडर्ड के हिसाब से चल रहा है या स्टैंडर्ड से, मतलब ही इज़ मोर देन द यू नो द सेट स्टैंडर्ड और ही इज़ फॉलिंग शॉर्ट ऑफ द स्टैंडर्ड्स। तो ये हमको तभी पता चलेगा व्हेन यू विल बी ब्रेक द जॉब इनटू डिफरेंट टास्क एंड ट्राई टू फाइंड आउट व्हाट इज़ द एग्जैक्ट टाइम विच इज़ रिक्वायर्ड और व्हाट इज़ द एवरेज टाइम और स्टैंडर्ड टाइम रिक्वायर्ड टू परफॉर्म दैट पर्टिकुलर जॉब। नेक्स्ट, नो इट ऑल्सो हेल्प्स टू इम्प्रूव द सेफ्टी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन ऑफकोर्स, बिकॉज अगर आप जॉब एनालिसिस अगर आप करते हो तब आपको पता चलेगा कि उस जॉब में या फैक्ट्री में या ऑर्गेनाइजेशन में आप जो जॉब के बात करते हो तो उस जॉब में जो कौन सा पर्टिकुलर टास्क है विच हैज़ टू बी टेकन केयर वेरी सिंसियरली, विच हैज़
यू नो देर इज़ अ चांसेस ऑफ एक्सीडेंट और देर आर चांसेस दैट यू आर डीलिंग विथ यू नो पॉइजनस मटीरियल्स क्रोसिव मटीरियल्स. तो दैट इज़ वॉट इज़ पॉसिबल वेन यू आर ब्रेकिंग द और विच टाइप ऑफ जॉब इज़ कॉजिंग अ बॉटल नेक इन द ऑपरेशन राइट. तो ये हमको पॉसिबल तभी होता है जब वी ब्रेक डाउन द पर्टिकुलर जॉब इन टू स्मॉल स्मॉल टास्क. फॉर एग्जाम्पल सपोज इफ यू आर यू नो टॉकिंग अबाउट सी एक्सक्यूज मी इफ यू आर टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर जॉब वेर इन यू आर सपोज टू कुक सर्टेन थिंग राइट. यू आर अ शेफ राइट. नाउ देर आर डिफरेंट स्टेप्स इन विच नीड्स टू बी परफॉर्म्ड वाइल मेकिंग दिस पर्टिकुलर यू नो वॉट इज आइटम और a particular when you know item of that particular restaurant. Now what happens is in preparing that particular dish there are certain things which has to be taken care. For example suppose if I'm talking about a biryani banate ho theek hai biryani mein bahut sara to process hai usme se ek process hai ki wahan pe you add rose water itar and you want add a little bit of kevda water kevda water kevde. These are the things which gives you, you know, a smell. Now, these things are to be used, but at the same time, it has to be used in a just quantity. उससे कम अगर दोगे, तो आपको smell नहीं आएगा. उससे ज़्यादा अगर दोगे, तो it will smell so much that you cannot eat. तो दैट इज़ द bottleneck इन द ऑपरेशन. मतलब उतना जो इतना जो जो जॉब है ये बिरयानी बनाने का इसमें से ये टास्क इज कॉजिंग द bottleneck इन द ऑपरेशन. भाई मैं अगर आपको बताता हूँ कि थोड़ा अगर चिकन थोड़ा सा ज़्यादा पक गया फिर भी बंदा खा लेता है ठीक है. या फिर अगर थोड़ा आप ज़्यादा कलर डाल देते हो फिर कलर थोड़ा ज़्यादा येलोइश टाइप हो जाता है बंदा खा लेता है. लेकिन अगर थोड़ा एक ड्रॉप इतर के जगह पर अगर आपका तीन ड्रॉप या चार ड्रॉप गिर गया है यू कैन नॉट ईट द बिरयानी. सो दिस इज़ नॉट एज अ बॉटल नेक इन द ऑपरेशन. तो मैं यहाँ पे क्या कहने का कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो आपका जो प्रोसेस है व्हेन यू आर वर्किंग इन अ फैक्ट्री देन यू हैव टू नो दैट विच ऑफ द पर्टिकुलर टाइप ऑफ अ जॉब इज कॉजिंग द बॉटल नेक इन द एंटायर जॉब विच ऑफ द टास्क इज कॉजिंग अ बॉटल नेक. तो वो टास्क अगर आप ठीक से ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी उस टास्क के साथ जो जो ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज एसोसिएटेड है उसको ठीक से डिफाइन करते हो एंड द पर्सन विल बी अपॉइंटेड फॉर दैट पर्टिकुलर टास्क आर एक्सपर्ट इन डूइंग दैट और गिवन अ प्रॉपर ट्रेनिंग इन डूइंग दैट देन व्हाट हैपेंस द एंटायर जॉब बिकम स्मूदेंड ठीक है ना. So that is why I am talking about improving the safety of the organization. So वो manufacturing department में वो जो particular है if you are breaking that जो particular task in breaking the particular job into different tasks and that particular task is taken care sincerely when you are appointing a person who is expert in that who can handle that job the seriously so that he can work with those poisonous or maybe corrosive materials, then what happens? The efficiency in the entire job increases, right? So that's what I'm talking about over here, improving the safety of the organization. Last is support for other HR functions. Support for other HR functions, kyun bhai? The reason being is that HR, when you're talking about, comprises of different activities. Say, for example, you have, recruitment and selection. You have training and development. You have the performance appraisal and salary administration, right? So there are a lot of other activities which goes over there. Safety is, of course, another important function. Right. So now when we are talking about that how it supports other HR activities, bhai, देखो सिंपल मैं जब जॉब एनालिसिस करता हूँ तो जॉब एनालिसिस करने के बाद हमको पता चल जाता है कि इस जॉब में क्या क्या करना है और इस जॉब को परफॉर्म करने के लिए जो बंदे को हम अपॉइंट करेंगे उसके अंदर क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स फिजिकल एकेडमिक होना चाहिए. तो जब मैं रिक्रूट करूँगा उसी टाइप को बंदे जहाँ पे वैसा बंदा हमको मिल सकता है उसी सोर्स को हम टैप करेंगे. I got it what I'm trying to say. For example, suppose you are talking about you want to start off with your company which will be a travel and tourism company. You want to appoint managers over there.
ठीक है, हमको उस कंपनी में जो मैनेजर्स पॉइंट माने पोजीशन के लिए अपॉइंट होंगे उनका ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज पहले हमने डिफाइन कर लिया, उनका जॉब एनालिसिस कर लिया, और फिर करने के बाद हम वहाँ पे ऐसा बंदा कहाँ पे मिल सकता है तो हम रिक्रूट करेंगे। कहाँ पे मिल सकता है भाई? वी विल गो टू अ मैनेजमेंट कॉलेज, ऑफ कोर्स दोज आर स्पेशलाइज्ड इन ट्रैवल एंड टूरिज्म। तो जिस कॉलेज में ट्रैवल एंड टूरिज्म स्पेशलाइजेशन लेके पढ़ाया जाता है वहाँ पे ऐसा बंदा हमको मिलने का चांसेस ज़्यादा है, तो वी विल टैप दोज सोर्सेज। ओके, देन इट विल हेल्प इन द प्रोसेस ऑफ रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन ऑल्सो वंस वी आर मेकिंग द जॉब एनालिसिस। अच्छा, नेक्स्ट क्या है, मैंने क्या बताया कि हाउ डज इट हेल्प। फॉर एग्जांपल सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, वी नो कि ये बंदा जब ये कंपनी में आएंगे और इस कंपनी में ये जॉब उनको करना है, इनका ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज ये होगा, तो फ्रेशर्स को हम जब अपॉइंट करेंगे हमको वो जॉब के दिमाग में रखते हुए कि ये बंदा जिसको हमने अपॉइंट किया उसको ये काम करना है, ये दिमाग में रखते हुए उसको ट्रेनिंग देना है कि भाई आज से तुम ये कंपनी में ज्वाइन कर रहे हो, तुम्हारा तुमको तो पता है तुमको क्या क्या करना है, इसमें से बहुत कुछ तुम तो सीख के आए हो अपना कॉलेज से, लेकिन कुछ जो चीज़ तुम नहीं जानते हो इसके लिए तुमको 7 दिन का ट्रेनिंग दिया जाएगा। ठीक है, तो ये मैं क्या क्यों कह रहा हूँ कि क्यों कैसे हमको पता चल गया कि उसको ये चीज़ का ट्रेनिंग चाहिए, बिकॉज आई नो कि उस जॉब के लिए ये करना ज़रूरी है। तो हम ट्रेनिंग नीड को तभी आइडेंटिफाई कर सकते हैं जब वी कैन नो दैट व्हाट आर द पर्टिकुलर जॉब विच डिमांड्स, सो दैट इज ओनली पॉसिबल व्हेन वी आर गोइंग फॉर अ जॉब एनालिसिस। देन अदर एचआर एक्टिविटीज से फॉर एग्जांपल सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट यू नो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के साथ साथ ऐसे जैसे मैंने कहा कि सैलरी एडमिनिस्ट्रेशन, तो अगर आपको ये यहाँ पर मैंने क्लियरली मैंशन किया कि यू आर एस्टैब्लिशिंग द वर्क स्टैंडर्ड्स, तो जो बंदा वो स्टैंडर्ड के हिसाब से काम कर सकता है उनका जो सैलरी होगा, तो परफॉर्मेंस जो जिनका शॉर्टफॉल होता है उनका जो सैलरी जैसे डिटरमाइन होगा तो ये तो अलग होगा। जैसे आपको पता होता है कि इंसेंटिव जो कंपनी में दिया जाता है सेल्स ऑर्गेनाइजेशन में कि बंदा अगर ऐसा स्टैंडर्ड को अचीव करता है तो उनका जो इंसेंटिव होगा उससे कम अगर करता है तो उसका इंसेंटिव लेवल क्या होगा, तो दैट विल बी क्वाइट डिफरेंट, राइट। तो ये जो सैलरी एडमिनिस्ट्रेशन होता है ये इस सैलरी एडमिनिस्ट्रेशन और यू आर टॉकिंग अबाउट इज अ पार्ट ऑफ एन एचआर एक्टिविटी, बट दैट इज क्वाइट डिपेंडेंट ऑन आफ्टर यू आर एस्टैब्लिशिंग द वर्क स्टैंडर्ड्स। सो यू कैन से दैट जॉब एनालिसिस इन द प्रोसेस इज हेल्पिंग आउट इन द सैलरी एडमिनिस्ट्रेशन। सो ऐसे एचआर का जो बहुत सारा एरियाज है जैसे आपका जैसे मैंने कहा तो ये सब के साथ जॉब एनालिसिस का एक बहुत बड़ा लिंक है, ठीक है। सो दिस इज वॉट इज एब्सोल्यूटली required when we are talking about the you know the objectives of job analysis, right? Now when you are talking about the objectives of job analysis, uske baad aata hai uses of job analysis and the process of job analysis, to wo hum next video mein aapke samne leke aane wale hain, theek hai? To please keep watching job analysis part 2 which will be released very shortly. And in this series of academic lectures, I will try to cover different, you know, topics on selected areas of human resource management, organizational behavior, and marketing management. So, just have a watch on this video and please comment at the comment section if it is really helpful for you. So, thank you so much for now. And I'll come with the next part of job analysis very shortly. Thank you.